आजकल के भागम दौड़ भरी ज़िंदगी में अपने आप का ध्यान रखना बहुत ही मुश्किल हो जाता है और छोटी मोटी भूख के लिए हम मोस्टली बाहर की चीज़ें प्रेफर करते हैं जो कि हेल्थ के लिए अच्छी नहीं होती है। तो आज हम बहुत ही आसानी और बहुत ही सिंपल तरीके से कुकीज़ बनाएंगे जिससे आपका पेट भी भरेगा और आपका हेल्थ भी मेंटेन रहेगा। तो चलिए देखते हैं इसे हम किस तरीके से बनाते हैं। कुकिंग मीडिया से जुड़े रहने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें। उसी के साथ बगल में दिए हुए घंटी पर भी क्लिक करें। इससे आने वाले वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहेगी। कुकीज़ बनाने के लिए सबसे पहले लेंगे 1 कप ओट्स, जिसको हमने मिक्सी में अच्छे से पीस लिया है। उसके बाद डालेंगे 1 कप गेहूं का आटा। इसी के साथ डालेंगे 1/4 चम्मच से कम बेकिंग पाउडर, 1/4 चम्मच बेकिंग सोडा, 1 चुटकी नमक हल्का सा, और इन सबको एक बार अच्छी तरीके से मिला देंगे। मिलाने के बाद बीच में थोड़ा सा गैप कर देंगे। उसमें हम डालेंगे 1/4 कप देसी घी हेल्थ के लिए अच्छा होता है। उसी के साथ मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़े से वनीला एसेंस और हनी जो है आप उसकी जगह पे गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर शक्कर डाल सकते हैं या फिर इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे। तो ये अभी थोड़ा सा ड्राई है तो हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके दूध डालेंगे और इसे अच्छी तरीके से मिलाएंगे। हमें इसे सानना नहीं है, गूँथना नहीं है, बस इसे आपस में अच्छी तरीके से मिलाना है, वो भी बिना प्रेशर दिए। तो अच्छे से हमने मिला लिया, आप देख सकते हैं, लेकिन ये अंदर से बिल्कुल भी क्रम्बल है। यहाँ पे हमने मिक्सचर का आधा भाग ले लिया है। इसी के साथ हम बेलन पे हल्का सा घी को लगा लेंगे। मिक्सचर को एक बार हाथों की मदद से अच्छे से फैला लेंगे। फैलाने के बाद बेलन से इसे हमें बेलना है। बेलते वक्त थोड़े से टूटेंगे तो आपको इसे हाथ से वापस से एडजस्ट कर लेना है और पतला या मोटा अपने हिसाब से बेल लेना है। आप कुकीज़ को जितना पतला या मोटा रखना चाहते हैं। बेलने के बाद इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ कटे हुए बादाम। आप चाहे तो कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। इसे हल्का सा बेलन घुमा दें ताकि ये इसमें सेट हो जाए। उसके बाद मैं यहाँ पे गोल आकार से इसे कट कर रही हूँ। आप चाहे तो ढक्कन या कोई चीज़ से कट कर सकते हैं या फिर कोई और आकार भी दे सकते हैं। एक्स्ट्रा हम निकाल लेंगे और जो कुकीज़ है उसे चाकू की मदद से इस तरीके से आसानी से उठा के प्लेट में रखेंगे, वरना ये टूट जाएंगे। तो इस प्लेट पे मैंने रखा, इसे मैंने घी से ग्रीस किया। इसी में मैं बेक करूँगी। बेक करने के लिए कढ़ाई को मैंने गर्म किया 10 मिनट के लिए। इसे आधे घंटे के लिए धीमी आंच पे हमें पकाना है। आधा घंटा हो गया, आप देख सकते हैं इसका कलर जो है वो अच्छी तरीके से चेंज हो गया है। अब हम इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ये अच्छी तरीके से ठंडा हो गया। अब हम इसे अलग प्लेट में निकाल लेंगे और ये सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ अंदर से कितने अच्छे से पके हैं, बिल्कुल भी जले नहीं है, क्रिस्पी हैं और आपकी हेल्थ के लिए भी अच्छे हैं। उम्मीद है रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक करें और इसे शेयर करना ना भूलें।